तो इस घड़ी को मैं सिर्फ 8 रुपए में लेके आया हूँ और इसे साफ करके देखा तो बैटरी का एक पॉइंट टूट गया है। तो चलो फटाफट इसे खोल लेते हैं, तब तक आप वीडियो को एक लाइक कर दीजिए। तो ये रहा इसकी मशीन, इसे भी हमें खोलना होगा और इसकी सभी गियर और कॉइल को भी मैं बाहर निकाल लूंगा। तो इस तरीके का मैं एक सेम दूसरा कनेक्टर ले लिया हूँ, इसे लगा दूंगा और इस कॉइल की दोनों पॉइंट को अच्छे से घिस के दोबारा फिट कर लेंगे। तो अब चलो फिर से इन सभी गियर को जैसे लगा हुआ था वैसे ही लगा के पैक कर दूंगा और इसकी बॉडी को अच्छे से साफ कर लिया हूँ। अब इसकी इंजन को लगा के आगे से टाइट कर दूंगा और सभी कांटे को मैं 12 पर सेट कर लिया हूँ। तो कांच टूट गया था इसलिए फेविक्विक लगा दिया है। तो चलो फाइनली इसे चला के देखते हैं। तो देख सकते हो ये चल चुका है। वीडियो कैसा लगा कमेंट जरूर करना।